अरे रानो, ये क्या हाल बना रखा है। ऐसा लगता है जैसे तूने कूड़े में अपना घर बना लिया हो। हा, सही कहा कालू। इतनी बारिश हो रही है और देखो रानो के घर की हालत। ऊपर से पानी टपक रहा है, नीचे से ठंडी हवा आ रही है। बच्चों को तो सर्दी लग जाएगी। हमने तो लकड़ी से मजबूत नया घोंसला बनवा लिया है। देखो, बारिश में एक बूंद भी अंदर नहीं जा रही, मगर तुम तो हमेशा दूसरों पर निर्भर रहती हो।